Welcome students, in this video of is matter around us pure for class 9 student. Now in this video basically we discussed about purity of a material or which materials are known as pure material, because the general definition or local definition of purity is those substance or material which do not consist any kind of impurities. But according to language of chemistry, it is little bit differ from the ordinary definition or local definition. So जो local definition है आपका या जो ordinary definition है impurities का, वो chemistry में थोड़ा सा अलग हो जाता है. So here all matters present in our surrounding which are in form of either any one of the state like solid, liquid, gas, plasma. सो अगर वो उनमें से किसी भी स्टेट में अगर है वो मैटर, सो दैट मैटर इज मस्ट बी क्लासिफाइड इनटू टू ब्रॉड कैटेगरीज एज प्योर मटेरियल एंड इम्प्योर मटेरियल. बट हियर द डेफिनेशन ऑफ प्योरिटी इज लिटिल बिट डिफर फ्रॉम द जनरल डेफिनेशन ऑफ प्योरिटी. लाइक प्योर मटेरियल्स आर दोज विच कंसिस्ट ओनली वन टाइप ऑफ पार्टिकल्स इन इट, और ऑल मटेरियल्स विच कंसिस्ट ओनली सेम टाइप ऑफ पार्टिकल इन ओवर ऑल देयर स्ट्रक्चर इज नॉन एज प्योर मटेरियल अकॉर्डिंग टू केमिस्ट्री. बट अकॉर्डिंग टू ऑर्डिनरी डेफिनेशन और जनरल डेफिनेशन ऑफ प्योरिटी, अ सब्सटेंस और मटेरियल विच डू नॉट कंसिस्ट एनी अनवॉन्टेड इम्प्यूरिटीज इन इट. For example, just if we take a fresh milk from cow, आप अगर गाय से एकदम fresh milk आप अगर लेते हो, so according to general definition, it is pure because it is directly obtained from cow. So it is pure milk. But according to language of chemistry, milk is not a pure material because it is made up by two or more than two different constituents. Like milk consist glucose, fat, proteins, calcium also, and all these things are soluble in water. So milk is not particularly one material according to language of chemistry. So in chemistry, pure materials are those which consist only single type of particles. It means these materials are must be formed by a same type of particle. These particles are maybe either atoms or molecules. So these particles are atom in case of element, and these particles are molecule in case of compound. So pure materials are further classified into two broad categories as element and compound. It means in both of this, either in element as well as in compound, in both of this only one type of particle is present in their structure. So if that particular material is either in their solid form or liquid form or gaseous form, so no problem, but their all particles are must be alike or like particles. In case of compound, these particles are known as molecule, and in case of element, these particles are known as atoms. And impure material, it means ki those substance or those materials which are formed by mixing two or more than two substances in any ratio, and the formed material is not completely differ from their parents one, then such materials are termed as impure material. And basically a mixture is impure because one mixture consists more than one type of particle. It means mixtures are formed by mixing two or more than two materials in any ratio. So aap kisi bhi ratio mein aap agar unko milate hain to unka formation hoga, because we know that ki compounds are also formed by mixing two or more than two. But in case of compound, particles mixed in simple whole number ratio and also in a fixed ratio, it never be changed. If we change the ratio of particles present in compound, then their nature becomes changed. It means it will form a new substance or new material.
Now elements. So elements are those pure substance. So elements are those pure substance because it is a type of pure material. So elements are those pure substance which cannot be further divided into simpler substances by any physical or chemical method. So elements are those pure substance which cannot be further divided into two or more than two substances by any physical or chemical method. If we apply any either physical method or chemical method, it cannot be broken down. And these elements are represented by their symbol. Like hydrogen is represented by H, helium is by He, lithium Li, iron by Fe, sodium by Na, potassium by K, calcium by Ca, magnesium by Mg, oxygen by O, nitrogen by N. So these elements are simplest material of our universe. We can say that here, ki these elements are simplest material of our universe. Actually, our whole universe is not a term, because ki universe को आप कभी स्पेसिफाई नहीं कर सकते कि वो कितना बड़ा होगा. सो जो हमारा ब्रह्मांड है, इस पूरे यूनिवर्स में का जो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, दिस बिल्डिंग ब्लॉक्स आर दिस एटम्स. सो विद द हेल्प ऑफ दिस एटम्स, जो भी ये एटम्स हैं, इन्हीं से आपका पूरा का पूरा ये विजिबल यूनिवर्स हमारा फॉर्म्ड हुआ है. और इस विजिबल यूनिवर्स में अप्रॉक्स 92% यस 92% ओनली हाइड्रोजन and 7% helium. So 92% and 7%, it becomes 99%. And जो 1% है, so इसी 1% में ये पूरा का पूरा आपका element आता है. जो 114 elements आप study करते हैं IUPAC system के according to, total 114, some books written 116, but now today आप इसको 121-122 तक हमने discovered कर लिया है अलग अलग methods से. सो बट नो प्रॉब्लम, स्टिल वी विल से कि यहाँ पे 114 एलिमेंट्स हमारे होंगे. सो रेस्ट जितने भी एलिमेंट्स हैं, ये सारे के सारे 1% में आते हैं. एंड 92% ओनली हाइड्रोजन एंड 7% हीलियम इज प्रेजेंट इन आवर यूनिवर्स. द मेन कंस्टिट्यूएंट ऑफ आवर यूनिवर्स इज बेसिकली हाइड्रोजन एंड हीलियम, बिकॉज ऑल स्टार्स जितने भी हैं, सो सारे स्टार्स जो हैं वो बेसिकली हाइड्रोजन के बने हैं. और वहाँ पे हाइड्रोजन का फ्यूजन होता है, मीन्स टू हाइड्रोजन एटम्स जस्ट कंबाइन देयर न्यूक्लियस एंड फॉर्म अ न्यू एलिमेंट बाय न्यूक्लियर प्रोसेस, दैट इज हीलियम. हीलियम फर्दर फ्यूज्ड एंड फॉर्म नेक्स्ट एलिमेंट, दैट इज लिथियम, बेरिलियम, बोरोन, कार्बन, नाइट्रोजन. सो ये क्या होता है कि एक सन के अंदर, एक स्टार के अंदर इस तरह के सारे फ्यूजन प्रोसेस होते हैं, और इन फ्यूजन प्रोसेस से फर्दर के एलिमेंट्स का फॉर्मेशन होता है. ये चीज़ जब आप स्पेस के फॉर्मेशन को आप स्टडी करेंगे तो वहाँ पे क्लियर हो जाता है कि ये सारे ही एलिमेंट जो भी आज हमारे चारों तरफ मिलते हैं, जिसमें से 60% से ज़्यादा हमारे बॉडी में कार्बन है, वैसे ही हाइड्रोजन अवेलेबल है, ऑक्सीजन अवेलेबल है, नाइट्रोजन अवेलेबल है. तो ये सारे एलिमेंट जिनसे कि आप और हम बने हुए हैं, या हमारा अर्थ बना हुआ है, या जितने भी बॉडीज हमारे अर्थ पे दिख रहे हैं, वो सब कुछ है. एक्चुअली ये सारे ही मटेरियल्स, जब मैं मटेरियल्स बोल रहा हूँ तो वी आर टॉकिंग अबाउट एलिमेंट्स ओनली. सो ऑल दिस एलिमेंट्स आर फॉर्म्ड इन सन. एक्चुअली सन को आप बोल सकते हैं कि इट्स अ बिग इंडस्ट्री फॉर एलिमेंट फॉर्मेशन. सो आपका ये एलिमेंट फॉर्मेशन करने के लिए एक बड़ा सा इंडस्ट्री है, आपका जो स्टार है. बट उस स्टार्स के भी कुछ अपने ऑन लिमिटेशंस होते हैं कि वो एक रेंज तक ही एटम्स को फ्यूज करके अगला एलिमेंट का फॉर्मेशन करता है. जैसे हाइड्रोजन फ्यूज होके हीलियम, हीलियम फ्यूज होके लिथियम, लिथियम से फिर बोरोन, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, इस तरह करके आगे बढ़ते हैं ये. बट इनका लिमिटेशन ये होता है कि ये अप टू आयरन तक के ही एलिमेंट को सिंथेसाइज अपने अंदर कर सकते हैं, मीन्स एटॉमिक नंबर 26. क्योंकि 26 से बाद वाले जितने भी एलिमेंट्स होते हैं, ये वो इतने हैवी न्यूक्लियस वाले होंगे, उनका न्यूक्लियस भारी होगा, कि उस न्यूक्लियस का फर्दर फ्यूजन उस एनर्जी से पॉसिबल नहीं है जितना सन के पास है. तो उसके बाद एक और इवेंट होता है जिसको कि आप यूनिवर्सल इवेंट आप मानते हैं, जिसको कि बिग बैंग के बाद सबसे ज़्यादा पावरफुल इवेंट आप बोलते हैं, उसको नाम है सुपरनोवास.
सो जब सुपरनोवास होती हैं, जहाँ पर कि बड़े स्टार्स जो हैं वो ब्रेक होते हैं, फटते हैं, वो उनका आउटर क्लस्टर स्पेस में दूर तक चला जाता है और इनर जो न्यूक्लियस होता है, सेंटर होता है उस स्टार का, वो अंदर की ओर ढहना शुरू हो जाता है और इस तरह करके वो न्यूट्रॉन स्टार, ब्लैक होल, पल्सर स्टार, इन सभी का फॉर्मेशन कर लेते हैं वो, जो उनका सेंटर होता है। और जो बाहरी आउटर सरफेस जो बाहर फेंकता है वो, तो वो सारे गैस का मलबा और एलिमेंट्स जो है वो स्पेस में दूर दूर तक चले जाते हैं। और उस कंडीशन में क्या होता है कि वहाँ पे जब वो ब्रस्टिंग होता है तो वो एनर्जी बैरियर को ब्रेक कर देता है जिसपे कि आयरन तक के एलिमेंट का सिंथेसिस हुआ था। अब उस एनर्जी बैरियर को क्रॉस करने के कारण अब आयरन के बाद वाले एलिमेंट्स का फॉर्मेशन होना शुरू हो जाता है। तो इस तरह से आप देखते हो कि जितने भी एलिमेंट्स हैं, सो ऑल एलिमेंट्स जो भी हमारे एटमॉस्फेयर, हमारे यूनिवर्स में अवेलेबल है, हमारे अर्थ पे अवेलेबल है, आपके और हमारे अंदर अवेलेबल है, ये सभी के सभी स्टार्स में इनका फॉर्मेशन हुआ है। एंड दीज आर प्योर मटेरियल बिकॉज दे कंसिस्ट ओनली सिंगल टाइप ऑफ पार्टिकल्स इन इट, एंड दीज एलिमेंट्स आर रिप्रेजेंटेड बाय देयर सिम्बॉल। सो जब भी स्पेस का फॉर्मेशन होता है, जब भी कोई हॉट रीजन होगा, तो वहाँ पर सिर्फ ये एलिमेंट्स के फॉर्म में रहेंगे। बट धीरे धीरे जब इनका टेम्परेचर डाउन होता है, तो वैसे केस में ये अपने अलग अलग स्टेट में चले जाते हैं, आइदर इन सॉलिड और लिक्विड और गैस, डिपेंडिंग अपॉन इंटर पार्टिकल फोर्स एंड इंटर पार्टिकल स्पेस। ऑलरेडी वी डिस्कस्ड अबाउट दिस टू पैरामीटर्स इन प्रीवियस क्लासेस। नाउ कि जब ये कूल डाउन होते हैं, ठंडा होते हैं, तो अब इनकी केमिकल रिएक्टिविटी शुरू हो जाती है एंड दे जस्ट स्टार्ट कंबाइंड टूगेदर फॉर सम रीजन, एंड रीजन इज व्हाट, फॉर अटेनिंग इन इनर्ट गैस कॉन्फिग्रेशन, दैट इज हीलियम, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टन, ज़ेनॉन एंड रेडॉन। सो इनके कॉन्फिग्रेशन को ये अटेन करना चाहते हैं। क्यों करना चाहते हैं? बिकॉज दे आर हाईली स्टेबल, एंड इनके हाईली स्टेबल होने का कारण है कि इनके उनके जो आउटर ऑर्बिट्स होते हैं वो फुलफिल्ड होते हैं, कम्प्लीटली फिल्ड होते हैं। वहाँ पे अब और ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स की पॉसिबिलिटीज नहीं होते हैं। इन जनरल वी कैन से दैट कि यहाँ पे आपका जो हीलियम है ये ड्यूप्लेट पूरा करता है, मीन्स देयर आउटर ऑर्बिट कंसिस्ट टू इलेक्ट्रॉन, एंड अदर ऑल दिस गैसेस कंप्लीट देयर ऑक्टेट, मीन्स देयर आउटर ऑर्बिट कंसिस्ट 8 इलेक्ट्रॉन। आउटर ऑर्बिट इट मीन्स वैलेंस ऑर्बिट, सो वैलेंस ऑर्बिट इट मीन्स आउटर सेल और आउटर ऑर्बिट ऑफ एन एटम इज नॉन एज वैलेंस ऑर्बिट। सो इन वैलेंस ऑर्बिट ऑफ ऑल दिस गैसेस आइदर दे कंप्लीट ड्यूप्लेट इन केस ऑफ हीलियम, एंड अदर ऑल गैसेस कंप्लीट देयर ऑक्टेट। सो ऑक्टेट कंप्लीट है, तो इस सिचुएशन पे हम क्या देखते हैं कि ये गैसेस इनर्ट हो जाती हैं और इनकी कोई रिएक्टिविटी नहीं होती है। बट पीरियोडिक टेबल के अदर जितने भी एलिमेंट्स हैं, इनका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं होता है। सो ये भी जब अपने ऑक्टेट को कंप्लीट कर लेता है तो ये भी स्टेबल हो जाते हैं। तो ये ऑक्टेट को कंप्लीट करने के लिए आइदर दे गेन और लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन और दे शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। सो क्या होता है कि अब एक एटम है वो या तो अपने इलेक्ट्रॉन को गेन करता है या लूज करता है या फिर वो किसी दूसरे के साथ शेयर करता है। एनी हाउ दे वॉन्ट टू कंप्लीट देयर आइदर ऑक्टेट और ड्यूप्लेट एंड बिकम्स स्टेबल। सो फॉर अटेनिंग सच केमिकल स्टेबिलिटी दिस एलिमेंट्स और देयर फंडामेंटल पार्टिकल्स एटम्स कंबाइंड टूगेदर एंड फॉर्म वन स्मॉलर यूनिट नॉन एज मॉलिक्यूल्स। तो आप उनको क्या बोलते हैं? मॉलिक्यूल्स आप बोलते हो। इट मीन्स कि मॉलिक्यूल्स आर मस्ट बी फॉर्म्ड बाय केमिकल कॉम्बिनेशन ऑफ एलिमेंट्स। सो व्हेन एटम्स केमिकली कंबाइंड टुगेदर, केमिकली कंबाइंड इट मीन्स आइदर दे गेन इलेक्ट्रॉन और लॉस इलेक्ट्रॉन और शेयर्ड इलेक्ट्रॉन एंड अटेन मोस्ट स्टेबल कॉन्फिग्रेशन लाइक दिस, देन दे फॉर्म अ स्टेबल यूनिट एंड दैट यूनिट्स आर नोन एज कंपाउंड and their smaller particles are known as molecule. So compounds, definition of compound is compounds are also one pure substance which are formed by mixing two or more than two atoms in fixed ratio by their mass, either by gain and loss of electron or by sharing of electron. And the force of attraction between two particles in a molecule
इट मीन्स वॉट कि वन मॉलिक्यूल इज फॉर्म्ड बाय टू और मोर देन टू एटम्स. सो अ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बिटवीन टू एटम्स इज नोन एज केमिकल बॉन्डिंग. फॉर एग्जाम्पल, वन सिंपल एग्जाम्पल इज हियर, ओ इज वन एलिमेंट, बट वी नो दैट कि ऑक्सीजन इन आवर एटमोसफेयर इज नॉट फाउंड इन ओ फॉर्म बिकॉज ओ इज देयर एटॉमिक फॉर्म. बट ऑक्सीजन इज प्रेजेंट इन आवर यूनिवर्स, सॉरी इन आवर एटमोसफेयर इन फॉर्म ऑफ ओ टू बिकॉज ओ टू इज वन स्टेबल यूनिट. नाउ हाउ ओ टू इज वन स्टेबल यूनिट, जस्ट लुक एट हियर. सो ऑक्सीजन एटॉमिक नंबर, वी मस्ट हैव टू नो द एटॉमिक नंबर एंड एटॉमिक मासेस ऑफ एलिमेंट्स एटलीस्ट 1 to 30 इन क्लास 9. ओके, सो उतना हम लोगों को याद रखना चाहिए. सो आप ऑक्सीजन के अगर एटॉमिक नंबर की आप बात करें तो 8. सो ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर आपका हो गया यहाँ पे 8 एंड देयर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन इज 2 6, मीन्स देयर वैलेंस ऑर्बिट कंसिस्ट 6 इलेक्ट्रॉन्स. सो जस्ट लुक एट हियर, दिस 6 इलेक्ट्रॉन्स. नाउ अनदर ऑक्सीजन एटम अगेन विद देयर 6 इलेक्ट्रॉन्स. सो यहाँ पे ये क्या कर रहा है कि ये अपना 6 and 2 शेयर कर रहा है. अब ये भी क्या कर रहा है, शेयर कर रहा है. सो यहाँ पर जो इनके बीच दो दो इलेक्ट्रॉन्स का शेयर हुआ तो क्या हुआ कि ओ और ओ के बीच में एक बॉन्डिंग अवेलेबल हुआ और इसी बॉन्डिंग को आप क्या बोलते हैं, केमिकल बॉन्डिंग्स एंड केमिकल बॉन्डिंग. एंड दिस वन इज होल मॉलिक्यूल एंड इंडिपेंडेंटली वन इज एटम. सो इट मीन्स वॉट कि वन मॉलिक्यूल इज फॉर्म्ड बाय bonding two atoms. One molecule is formed by bonding two atoms in case of O2. It may be in other molecules more than two atoms are also may be present. So ऐसा हो सकता है कि कोई एक compound है, for example sulfuric acid H2SO4 is also one molecule of sulfuric acid. So this is one molecule of sulfuric acid in which 2 atoms of hydrogen, 1 atom of sulfur and 4 atoms of oxygen are involved. Means what? All these atoms must be bounded together by some chemical forces and these chemical forces are known as chemical bonding. And these chemical forces arises due to either gain and loss of electron or by sharing of electron. So by either gain and loss of electron or by sharing of electron, all atoms must be completed either their duplet or their octet, except some exceptions. Now these molecules are of two type depending upon their atoms, present atoms. Okay, so these compounds are of two types. These are homogeneous molecule and heterogeneous molecules. So homogeneous, it means what? Those molecules which consist only same type of atom in it. So those molecules, molecule it means group of atoms combined together. So that is molecule. And homogeneous, it means those molecule which consist only same type of atom in it are known as homogeneous molecule. And heterogeneous molecule, it means what? Those molecule which consist two or more than two different types of atoms. Like CaCO3 is an example of heterogeneous molecule because it consists three different type of atoms, calcium, carbon and also oxygen. But O2, O3, N2, Cl2, P4, S8, all of these are homogeneous molecules because they also consist two or more than two atoms, but all atoms are here alike. So ये क्या है, same है. इनके अंदर भी दो या दो से ज़्यादा atom available हैं, but सारे के सारे atom क्या हैं, same है. तो वैसे case में वो हमारे लिए homogeneous है. And heterogeneous, it means which consist different types of atoms in it. तो उनके अंदर भी, यानी वो मॉलिक्यूल है मतलब दो या दो से ज़्यादा एटम ही अवेलेबल होगा, बट अगर सेम होंगे तो होमोजेनस मॉलिक्यूल्स हैं वो, और अगर वो डिफरेंट टाइप ऑफ एटम्स अगर उनके अंदर अवेलेबल है तब वो आपका हेट्रोजीनस मॉलिक्यूल्स है. नाउ
these elements are further classified on the basis of their different physical and chemical properties as metal, non-metal, and semi-metal. Metals have some specific physical characteristics and also some chemical characteristics. Non-metals have also some different properties comparison to metals. And metalloids are basically known as borderline element because they are situated is just between metal and non-metal in periodic table. So, आप अगर periodic table अगर देखेंगे, तो उसमें क्या होता है कि जो metalloids होते हैं, जो semi-metals होते हैं, they are just situated between metals and non-metals. तो इस side में आपको सारा metal मिलता है periodic table में और इधर आपको non-metals मिलता है और बीच वाले जो elements होते हैं, boron, silicon, gallium, ये सभी क्या हैं? Metalloids हैं. Metalloids means semi-metal. सेमी मेटल का मतलब हुआ इसमें कुछ मेटल के कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे कुछ नॉन मेटल के कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे ऑलरेडी वी डिस्कस्ड अबाउट इट इन क्लास 8 वेयर वी डिस्कस्ड सम फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल एंड ऑल्सो सम फिजिकल एंड केमिकल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ नॉन मेटल लाइक टेंसाइल स्ट्रेंथ इज वेरी हाई इन मेटल लस्चरस बिहेवियर देयर मेलाबिलिटी डक्टिलिटी Okay, so all these values for metals, but these values are not in case of non-metals. ये सब नहीं मिलता है आपको. Okay, sir. Now, compounds are classified by two different ways. It means not कि compounds are of two type. Actually, compounds can be classified by two different ways. आप classify कर सकते हैं दो तरह से. एक on the basis of their bond. So, on the basis of their bond. Compounds are either ionic bond, ionic compound, covalent compound, or coordinate compound. Because we know that the compounds are formed by two or more than two atoms. So it means what? Compounds are formed by combination of two or more than two atoms. How the atoms combine together? By some forces known as chemical forces and these chemical forces are arisen due to either gain and loss of electron or sharing of electron. So if these forces are arisen due to gain and loss of electron then ionic compounds are formed which are also known as electrostatic compound and if compounds are formed by sharing of electron then these compounds are known as covalent compound and a special type of sharing in case of coordinate compound and on the basis of occurrence there are two type of compounds these are organic compound and inorganic compound. So organic it means what? Organic compounds are those which are obtained from living sources directly. Mainly they are hydrocarbon. Means they consist generally hydrogen and carbon. And these are living sources compound. And according to Vital theory, it cannot be prepared in laboratory by any inorganic material. सो ये जो बनेंगे तो ये ऑलवेज एक लिविंग बॉडी के अंदर तैयार होता है जैसे कि ग्लूकोज है आपका शुगर है सेलुलोज है प्रोटीन्स हैं कुछ तो ये सभी ऑलवेज जब भी बनेंगे तो किसी लिविंग बॉडी के अंदर बनता है ये जनरली इनऑर्गेनिक मटेरियल्स के हेल्प से आप इनको सिंथेसाइज नहीं कर सकते हैं एंड इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेज आर दोज विच आर ऑप्टन आइदर फ्रॉम अर्थ क्रस्ट और सी वाटर और फ्रॉम माइनिंग ओके तो इन सारे सोर्सेस से आप अगर लेते हैं तो उनको आप बोलते हैं इनऑर्गेनिक नाउ इन नेक्स्ट वीडियो वी विल डिस्कस वन बाय वन हियर ओके बाय